क्या आप जानते हैं अगर बारिश के पानी से ट्रेन के पहियों में फिसलन हो या ट्रेन को किसी ऊंचाई पे हैवी लोड लेके चढ़ना हो तो ट्रेन इन सब रास्तों पे कैसे चल पाती है। और ऐसे में ट्रेन की पटरी और पहियों के बीच अच्छी पकड़ बनाने के लिए रेलवे कौन सा तरीका यूज करता है, चलिए जानते हैं। जब बरसात के मौसम में रेलवे ट्रैक पर फिसलन बढ़ जाता है या ट्रेन को किसी खड़ी चढ़ाई पर चढ़ना होता है, ऐसे में इंजन के फुल पावर लगाने के बाद भी ट्रेन आगे नहीं बढ़ता क्योंकि उस समय पटरी और पहियों के बीच अच्छा ग्रिप नहीं बन पाता है। ऐसे में ट्रेन के इंजन के आगे एक सैंड बॉक्स होता है जिसमें रेत भरी जाती है और जब लोकोमोटिव स्लिप करते हैं तब सैंडिंग के लिए अप्लाई किया जाता है। एयर प्रेशर की मदद से व्हील के पास रेत गिरने लग जाता है जिससे पटरी और ट्रेन के बीच पकड़ मजबूत हो जाता है। इस तरीके से ट्रेन अपनी स्पीड जल्दी पकड़ लेती है।